नमस्कार, मैं डॉक्टर नरेंद्र पांडे एलर्जी एडवांस सेंटर की ओर से। आशा करते हैं आप लोग स्वस्थ हैं, खुशहाल हैं। आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं छींक की बहार का। बहुत सारे लोगों को बहुत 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 छींक आती है। कोई-कोई लोग तो सेंचुरी भी पार कर जाते हैं और ये एक छींक आना मतलब सारे शरीर को झकझोर के रख देना। ऐसे स्थिति में क्या करें? हाँ, आप लोग जो लोग नए दर्शक हैं उनसे मैं अनुरोध करता हूँ लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर करने के लिए। और जो पुराने दर्शक लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर कर रहे हैं उनको मैं बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूँ। लेकिन तालियां कम बज रही हैं। आप लोग वीडियो देखते हैं बहुत बंधु हमारे आके, लेकिन सब्सक्राइब अगर करें तो मेरे भी बन जाए। अगर सब्सक्राइब बटन ऑल प्रेस करेंगे तो सबसे पहले वीडियो आपको मिलेगा। और एक शेयर अगर करते हैं तो बहुत बंधु जिनको ज़रूरत है जानकारी की और परिसेवा की, वो लोग जानकारी पा सकते हैं। जिसके विषय में मैं चर्चा कर रहा था, बहुत सारी छींकें आना, बहुत छींक एक साथ आना। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में देखा जाता है कि अर्ली मॉर्निंग और लेट इवनिंग में सुबह सो के उठा और 10, 20, 50 छींक, 100 छींक शुरू हो गया। छींक होने के बाद फिर नाक से पानी आना, पानी आता-आता धीरे-धीरे गले में खराश होना और खाँसी होना, ये सारा चीज़ हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर लोगों में होता है। इसको हम लोग ब्रॉडली मेडिकल टर्म में अगर बात करें तो हम लोग एलर्जिक राइनाइटिस बोलते हैं। एलर्जिक राइनाइटिस तो नाम से ही साफ हो जाता है कि एलर्जी के जनित एलर्जी जनित एलर्जिक राइनाइटिस मतलब राइन ट्रैक्ट का आइटिस मतलब सूजन हो जाना। एलर्जिक राइनाइटिस अंदर नेज़ल कैविटी में अंदर स्वेलिंग होना या अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में स्वेलिंग होना। स्वेलिंग क्यों होगा? स्वेलिंग तभी होगा जब एलर्जिक ट्रिगर अंदर प्रवेश करेगा। हम लोग के आबो-हवा में से साँस से जो चीज़ अंदर जा रही है वो जाके ट्रिगर करता है और ट्रिगर करके वहाँ इन्फ्लेमेशन, इचिंग ये सारा चीज़ पैदा करता है, जिसकी वजह से छींक होता है। कोई आदमी अगर सोया रहे, नाक में काठी घुसा दीजिए अचानक, तो देखिए उठ के 2-4 बार छींक लेता है। क्यों? क्योंकि काठी वहाँ जाके इरिटेट किया। ठीक वैसे ही हम लोग साँस जब लेते हैं तो साँस लेने की प्रक्रिया में जो डिफरेंट एनवायरमेंटल पॉल्यूटेंट्स अंदर जाते हैं और अगर मेरा बॉडी एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, उसके खिलाफ हाइपर रिएक्टिव है, तो वो इचिंग स्टार्ट करता है। और हम लोग जब नेज़ल डॉक्टर साहब लोग नेज़ल स्प्रे और एंटी हिस्टामिन, एंटी एलर्जिक मेडिसिन्स देते हैं, जब तक उसका असर रहता है तब तक वो ठीक रहता है, लेकिन जैसे ही उसका असर ख़त्म होता है फिर से वैसे ही प्रॉब्लम शुरू हो जाता है। इसका परमानेंट सॉल्यूशन क्या है? परमानेंट सॉल्यूशन के लिए हम लोग को पहचानना पड़ेगा कि किन चीज़ों से हो रहा है ये। ये मॉडिफाइड स्किन प्रिक टेस्ट करके हम लोग आइडेंटिफ़ाई करते हैं कि किन चीज़ों से एलर्जी हो रहा है, कितने परिमाण में। वो जब पहचान हो जाता है तो उसके खिलाफ स्पेसिफ़िक एंटीबॉडीज़ तैयार करने के लिए हम लोग वैक्सीन द्वारा इसका ट्रीटमेंट करते हैं। अगर आतंकी एक्टिविटी कहीं हो और वहाँ पूरा कमांडो फ़ोर्स पहुँच जाए और एरिया दखल कर ले, तो फिर कोई आतंकी एक्टिविटी वहाँ नहीं होता है। ठीक उसी प्रकार हम लोग की एलर्जिक राइनाइटिस में भी हम लोग जब पहचान कर पाएँगे कि कौन-कौन आतंकवादी है, कितना खतरनाक है, किन हथियारों से लैस है, तो उसके खिलाफ उसी तरह कमांडो हम लोग बना के सबलिंगुअल इम्यूनोथेरेपी एलर्जी वैक्सीन के रूप में हम लोग भेज देंगे। भेजने से बॉडी में इम्यूनिटी जब उन चीज़ों के खिलाफ हो जाएगा तो इसका निजात पाना इससे संभव है। इस तरह का परिसेवा अगर लेना हो तो हम लोग कलकत्ता में अवस्थित हैं, सियालदह स्टेशन के पास मौलाली मज़ार से बाएँ प्रवेश करके दूसरे मकान में। और अपॉइंटमेंट लेने के लिए 7278034776 में कॉल करके आप अपॉइंटमेंट लेके आके ये परिसेवा ले सकते हैं। आज के लिए इतना ही। मैं डॉक्टर नरेंद्र पांडे एलर्जी सेंटर की ओर से।